Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com. Happy Independence Day to all. Yes, welcome to testbook.com. So this is time to discuss our daily current affairs analysis. So yes, jaldi se session ko share kar dijiye, like kar dijiye, and happy Independence to everyone. So we'll start with our session on this Independence Day with a proper scenario, and we are going to discuss each and every news in a proper way. So yes, good morning to everyone. Welcome to Testbook platform. So we are going to discuss today's session or today's news in a proper and detailed manner, jaise hum daily tarike se discuss karte hain. Yes guys, so Delhi current affairs analysis 15 August ki hum log baat karte hain aur jahan pe hum bahut important news ke upar aaj baat karne wale hain. Yes guys, jaldi se session ko share kar dijiye, like kar dijiye taki aur bhi hamare dost hamare sath jud jaye aur hum session ko proper tarike se aage badhate hain. Okay guys, chalo ready ho, start karte hain hamare session ke sath. Jab tak baki log hame judte hain, hum content ek baar dekh lete ki kya kya hame aaj padhna hai, kaun si cheeze aaj hame cover karni hai, and which is the most important part. कल भी हमारे एक लेक्चर के अंदर किसी हमारे स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था रिगार्डिंग अब्राहम अकॉर्ड. सो अब्राहम अकॉर्ड के ऊपर आज के लेक्चर के अंदर, आज के सेशन के अंदर हम बात कर लेंगे कि एग्जैक्टली अब्राहम अकॉर्ड क्या है, कि इंडिया का इसमें ज्यादा रिलेशन या ज्यादा रोल तो नहीं है. कि सो ओके, एंड फॉर दैट रीजन वी हैव टू अंडरस्टैंड एग्जैक्टली हाउ इट वर्क्स, एग्जैक्टली यहां पे रोल क्या रहेगा, उसके ऊपर हम आज के सेशन के अंदर बात करेंगे. यस गाइज, after that we are going to discuss about India and Nigeria MOU. So India and Nigeria, we are recently had one MOU. So Nigeria is obviously everyone knows African country, so we had one MOU or we are working with Nigeria especially for the space related stuff. Iske upar hum log unke sath baat karenge aur unke sath hamara ek agreement hai, to us agreement ke upar bhi hame detail mein discussion karna padega, jo part hum log aaj ke session ke andar cover karne wale hai. Okay, after that there is a the another news which we have to cover in today's session is Reserve Bank of India has approved a dividend. Dividend means the bonus or the extra, जो भी profit होता है तो उस profit में से कुछ share उनको government of India को देना पड़ेगा, जिसको हम लोग normally dividend कहते हैं. तो we are going to provide some dividend to government of India. So RBI ये dividend कैसे देगी, किस section के अंदर देगी, इसके पीछे क्या चीज है, वो सारा part हमें आज के session में detail में discuss करना पड़ेगा और जिसके ऊपर हम लोग आज के इस session में बात करेंगे. ठीक है, now we'll go to the next part. Then Goa government, they signed the tripartite agreement with the German companies. Do German company jinke sath Goa government ne agreement sign kiya hua hai aur jahan pe hame detail mein discussion karna padega ki exactly agreement kis purpose ke liye hai aur kaun si companies hain jo Goa mein apne apna branch settle karegi, apne kaam wahan pe karna shuru karegi. That is another thing which we have to see in today's session. Okay, now after that we'll talk about the Central University ranking. Okay, जो recently release हुई जामिया मिलिया इस्लामिया जिसकी हम लोग बात करते हैं, one of the best university ranking ऐसा उसको दिया गया है. तो ये ranking किस basis पे आया हुआ है, बाकी कौन सी universities हैं जो इस ranking में top में आती है, उन सब की हम लोग आज के session में बात करेंगे. Then next is regarding the operationalization of health and wellness centers. So जितने health and wellness centers इंडिया में बना के रखे हैं आयुष्मान भारत के अनाउंसमेंट के बाद, वो सेंटर्स कितने ऑपरेशनलाइज है, वो किस तरीके से वर्क कर रहे हैं, वहां पे भी एक रैंकिंग दी गई है और पंजाब इस रैंकिंग में सबसे टॉप में आ रहा है. तो हमें उसके ऊपर भी प्रॉपर तरीके से डिस्कशन करना पड़ेगा, जो हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करते हैं. के? डिविडेंड इज नॉट द शेयर, ओके, इट्स अ हम लोग कहेंगे कि बोनस जो हम लोग कहते हैं, या फिर आपका प्रॉफिट जब होते हैं तो उसके जो प्रॉफिट शेयरिंग जो होती है, प्रॉफिट शेयरिंग, दैट कैन बी द गुड वर्ड. ओके, यस, चलो आगे देखते हैं. फ्लड अर्ली वार्निंग सिस्टम फॉर गुवाहाटी. गुवाहाटी में हमेशा या आसाम में हमेशा हम लोग एक प्रॉब्लम देखते हैं कि फ्लड का बहुत बड़ा इशू आता है. एवरी ईयर देयर हैविंग द फ्लड इशू. सो अर्ली वार्निंग सिस्टम वहां पे बनाई जाएगी और बनाई गई है. अभी अर्ली वार्निंग सिस्टम किसने बनाई है और किस तरीके से उसको इंप्लीमेंट किया गया है, यहां पे भी हमें आज के सेशन में बात करनी पड़ेगी. के फिर हम लोग आते हैं दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट एमओयू विद ब्लूमबर्ग फिलेंथ्रोफीज. ब्लूमबर्ग इज अ मीडिया बेस्ड कंपनी इन यूएसए, मीडिया में काम करती है, मीडिया के बहुत सारे उनके चैनल्स हैं. इसके अलावा वो आईटी और कंसल्टेंसी में भी वर्क करते हैं. तो बहुत बड़ी कंपनी है, यूएस बेस्ड कंपनी है, एंड दे आर वर्किंग विद नियर अबाउट 20 सिटीज ऑल ओवर द वर्ल्ड, और उसमें से एक सिटी दिल्ली है जहां पे स्पेशली ट्रैफिक को लेके, स्पेशली द ट्रैफिक कंजेशन को लेके यहां पे काम हो रहा है. तो ब्लूमबर्ग ने यहां पे एग्रीमेंट साइन किया. एग्रीमेंट कैसे साइन किया है, लेट्स सी, एंड लेट्स वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट दैट.
देन उसके बाद है न्यू प्राइसिंग एंड मॉनिटरिंग एंड रेस्क्यू यूनिट इन कर्नाटका के. नाउ प्राइस मॉनिटरिंग एंड सॉरी रिसोर्स यूनिट, वेरी सॉरी, प्राइस मॉनिटरिंग एंड रिसोर्स यूनिट इन कर्नाटका. नाउ ड्रग्स या मेडिसिन की यहां पे बात की जाएगी. मेडिसिन के लिए नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसको हम लोग कहते हैं, उसके तहत ये यूनिट बनाया गया है कर्नाटका के अंदर. अब इसका रोल क्या रहेगा और हमारा नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी करता क्या है, इसके ऊपर हमें थोड़ा यहां पर डिस्कशन करना पड़ेगा. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज की तरफ देखते हैं. इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन एंड आइनॉक्स ग्रुप, आइनॉक्स सबको पता होगा, जिनका काफी चेन है अपने थिएटर्स की ऑल ओवर इंडिया. सो आइनॉक्स ने टाई अप किया है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के साथ. तो जो भी प्लेयर्स टोक्यो ओलंपिक्स खेलने के लिए जाएंगे, उनके टी शर्ट्स के ऊपर जो अभी ब्रांड रहेगा वो ब्रांड आइनॉक्स का रहेगा. सो यहां ब्रांडिंग के लिए एग्रीमेंट साइन किया गया है आइनॉक्स और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के बीच में. यहां पर भी हमें थोड़ा बहुत बात करनी पड़ेगी. नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आते हैं, नेक्स्ट रहेगा हमारा इंडिया नेक्स्ट एनवॉय टू बांग्लादेश. बांग्लादेश के लिए हमने नए हमारे एम्बेसडर्स भेजे हुए, तो उनका नाम हमें देखना पड़ेगा. यहां पर भी क्वेश्चन आएंगे. एंड लास्ट बट नॉट लिस्ट, गो एयर ने नए सीईओ अपॉइंट किए हुए हैं, तो उनके नए सीईओ की बात भी हमें करनी पड़ेगी. गो एयर की बात करें तो इंडिया की लो लाइक चीपेस्ट कैटेगरी के अंदर की एयरलाइन से इंडिगो है, गो एयर है. वाडिया ग्रुप ने इसको बना के रखा था, तो इसके नए सीईओ के बारे में भी हमें डिस्कशन करना पड़ेगा. एंड लास्ट बट नॉट द लिस्ट, वी आर गोइंग टू सी सर्टन एमसीक्यूज, कुछ एमसीक्यूज के ऊपर भी हम लोग बात करेंगे. बट कंडीशन अप्लाइड एमसीक्यू डिस्कस करने के लिए, अगर थोड़ा जल्दी खत्म होता है सेशन तो एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे, बिकॉज आज 8 बजे महेश सर का इंडिपेंडेंस स्पेशल एक सेशन रखा गया है, जहां पे फ्रीडम स्ट्रगल से लेके अभी तक जितने भी हिस्ट्री बेस्ड क्वेश्चंस है वो सारे क्वेश्चन सर आपके साथ डिस्कस करेंगे. तो इंडिपेंडेंस डे स्पेशल सेशन है महेश सर का, जो 8 बजे स्टार्ट होगा. मैं नहीं चाहता कि हमारा सेशन वहां पे ओवरलैप करे, तो उसके पहले हम सेशन फिनिश करने की कोशिश करेंगे, ताकि महेश सर के सेशन को आप सब लोग प्रॉपर तरीके से अटेंड करें और सेशन का मजा ले. ओके, तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के हमारे सेशन के साथ. वंस अगेन हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू एवरीवन. यस गाइज, यस, गुड मॉर्निंग. एंड सेशन को स्टार्ट करते हैं. उसके पहले आपको पता है एसबीआईपी और आईबीपीएसपीओ की हमारी लाइव बैचेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, जिन बैचेस में भी आप एनरोल कर सकते हो. के तो वो भी एक पॉइंट आपको ऑलरेडी पता है, तो फिर भी अगर नहीं पता होगा तो आप उसका फॉर्म फिल कर सकते हो. उसके लिए आरबीआई ग्रेड बी का लाइव कोचिंग हमारा स्टार्ट हो रहा है. उसके लिए एनरोल करने के लिए हमारे कमेंट सेक्शन में, हमारे डिस्क्रिप्शन में फॉर्म है, वो फॉर्म भी आप फिल कर सकते हो. ओके गाइज, इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप में भी आप एक बार ज्वाइन कर लीजिए, विल बी वेरी गुड टू गेट ऑल दी अपडेट्स एंड ऑल. के नाउ आगे बढ़ने से पहले आज का हमारा कोट है, इंडिपेंडेंस स्पेशल कोट हम जिसे कहेंगे. यू मस्ट बी द चेंज यू विश टू सी इन द वर्ल्ड. नाउ देयर इज अ वेरी गुड लाइन मेंशन बाय अवर वन ऑफ अवर स्टूडेंट इन द कमेंट सेक्शन. बहुत अच्छा लाइन मुझे लगा कि जब तक हम हमारे देश की ब्यूटी नहीं देखेंगे तो हाउ वी कैन कन्विंस अदर्स कि भाई हमारा देश बहुत ब्यूटीफुल है. एब्सोल्युटली राइट. ओके, सेम थिंग इज फॉर अस कि यू मस्ट चेंज, यू मस्ट बी द चेंज यू विश टू सी इन द वर्ल्ड. तो ये पॉइंट याद रखिएगा, महात्मा गांधी जी का लाइन है और बहुत फेमस लाइन है. तो इसी लाइन के साथ, इसी कोट के साथ, इसी इंस्पिरेशन और मोटिवेशन के साथ स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ. के देखिए, नाउ यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप अनाउंस दैट इजराइल एंड यूएई दे साइन द हिस्टोरिकल पीस एग्रीमेंट टू एस्टेब्लिश द फुल डिप्लोमेटिक रिलेशंस. नाउ फ्रॉम द एजेस इजराइल एंड द इस्लामिक कंट्री दे ऑलवेज हैड सम ट्रबल, हमेशा ट्रबल रहे. बिकॉज इजराइल की बात करें तो जूश कंट्री है, और बाकी जितनी कंट्रीज है उस अरेबियन पैच में, मोस्ट ऑफ द कंट्रीज आर दी द इस्लामिक कंट्रीज. सो यहां पर हमेशा एक ट्रबल रहा है बिटवीन इजराइल एंड द अदर इस्लामिक कंट्रीज, एंड फॉर दैट रीजन वहां पर पीस क्रिएट करना बहुत जरूरी है. दूसरा, पैलेस्टीन की हम लोग बात करते हैं. सो इजराइल के अंदर ही एक छोटा सा कंट्री है जिसको पैलेस्टीन कहा जाता है. तो पैलेस्टीन इज अ इस्लाम ओरिएंटेड कंट्री एंड इजराइल इज अ जूइश कंट्री. तो वहां पे काफी ट्रबल्स होते हैं. तो बाकी जितनी इस्लामिक कंट्रीज हैं वो पैलेस्टीन को सपोर्ट करती थी, और जिसकी वजह से काफी वॉर हुए हैं. और ये प्रॉब्लम सालों से, कि ये प्रॉब्लम इंडिया पाकिस्तान से भी बड़ा प्रॉब्लम है. और फाइनली यूएई डिसाइडेड कि यूएई एंड इजराइल दे आर गोइंग टू साइन वन पीस अकॉर्ड, जिसका नाम है अब्राहम अकॉर्ड. याद रखना, इसका नाम बहुत मैटर करेगा. द अकॉर्ड इज कॉल्ड एज अब्राहम अकॉर्ड. यहां पे काफी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं. अब्राहम अकॉर्ड साइन करने वाले दो पहली कंट्रीज नहीं है. इसके पहले जॉर्डन के साथ या इसके पहले इजिप्ट के साथ भी इजराइल ये अकॉर्ड साइन कर चुका है. जब इजिप्ट के साथ वॉर हुआ था, उसके बाद इजराइल और इजिप्ट ने मिलकर अब्राहम अकॉर्ड साइन किया था, जिसको पीस अकॉर्ड भी कहा जाता है. नाउ व्हाई दे यूज द वर्ड अब्राहम,
अब्राहम, और अब्राहिम, अब्राहिम फेथ जिसे हम लोग कहते हैं, ये ऐसा फेथ है जिसके भरोसे तीन रिलीजन प्रोड्यूस हुए हैं, एक है जोइश के, दूसरा हम लोग कहेंगे दैट इज क्रिश्चियनिज्म, और तीसरा है दैट इज द इस्लाम। ये तीनों के तीनों रिलीजन एक ही फेथ से जनरेट हुए हैं ऐसा कहा जाता है, ऐसा मानते हैं। तो देखिए, अब्राहम वॉज द फादर ऑफ थ्री ग्रेट फेथ्स, के तीनों ग्रेट फेथ जो हम मानते हैं पूरे दुनिया में, क्रिश्चियनिज्म, इस्लाम, सॉरी क्रिश्चियनिज्म, दूसरा जूइश और तीसरा इस्लाम, तीनों यही से हुए हैं, इसलिए इसको अब्राहम एकॉर्ड ये नाम दिया गया है, जिसे समझना बहुत जरूरी है। ठीक है, यहां पे देखें, इट रेफर्स अब्राहम इन द क्रिश्चियन फेथ, के इब्राहिम इन द मुस्लिम फेथ, एंड अब्राहम इन द जूइश फेथ। सो अब्राहम ये वर्ड जूइश में यूज करते हैं, इब्राहिम मुस्लिम में यूज करते हैं, और अब्राहम दिस वर्ड इज यूज इन द क्रिश्चियन फेथ, सो इसीलिए इसको अब्राहम एकॉर्ड ये नाम दिया गया है, तो यहां पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। के थोड़ी सी बात कर लेते हैं मैप को लेके, कि भाई एग्जैक्टली कौन सी कंट्री कहां पे है, थोड़ा अंडरस्टैंडिंग आना जरूरी है। ये है आपका मेडिटेरियन सी, मेडिटेरियन सी के अंदर यू कैन सी ओवर हियर, यहां पे इजराइल है, के आप देख सकते हो इजराइल है, जेरूसलम यहां पे आप देख सकते हो, बगल में जॉर्डन है, के लेबनान, जहां पे अभी कुछ दिनों पहले एक बहुत बड़ा लाइक एक इंसिडेंस हुआ था, आपको पता होगा, और उसी मेडिटेरेनियन सी में साइप्रस है, के ऊपर सीरिया है जहां पे हमेशा नॉर्मली वॉर चलते रहता है, और कैरो यहां पे आप देख सकते हो, दैट इज इजिप्ट, यहां पे इजिप्ट आता है, तो दिस इज द सिनारियो। ऊपर आप देख सकते हो बगदाद भी है, तो ये है हमारा मेडिटेरेनियन सी का एक एरिया जहां पे इजराइल है और जहां पे बहुत बड़े ट्रबल्स होते हैं। नाउ इजराइल को थोड़ा डिटेल में देखते हैं, देखिए इजराइल को जब हम डिटेल में पढ़ते हैं तो हमें एक चीज यहां पे मिलती है कि यहां पे वेस्ट बैंक नाम का एरिया है, के दिस इज वेस्ट बैंक, गोलन हाइट्स है, और एक गाजा स्ट्रीप है। ये जो तीन एरिया जो मैंने राउंड करके रखे हुए, ये तीनों के तीनों एरियाज ये पैलेस्टीनियन एरिया माने जाते हैं। तो नॉर्मली इजराइल है, पर इजराइल के अंदर तीन एरियाज है, गाजा स्ट्रीप, देन वेस्ट बैंक एंड द गोलन हाइट्स, दीज आर द थ्री एरियाज जहां पे नॉर्मली हम लोग मानते हैं कि यहां पे पैलेस्टीनियन गवर्नमेंट्स काम करती है, एंड विच इज अनदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। ओके, तो यहां पे थोड़ा ध्यान रखिएगा, ये बहुत ज्यादा मैटर करेगा। नाउ जेरूसलम, जेरूसलम इज कॉल्ड द बर्थ प्लेस ऑफ ऑल थ्री रिलीजन्स, तो इस जेरूसलम प्लेस को लेके भी काफी इशू आता है कि ये पैलेस्टीन का है या इजराइल का है। तेल अविव की बात करेंगे तो तेल अविव कमर्शियल प्लेस है इजराइल का, तो सारी कमर्शियल एक्टिविटीज ये तेल अविव से होती है, तेल अविव के ऊपर काफी फोकस होता है। ओके, तो ये एक इशू आपको पता होना चाहिए। नाउ अब्राहम एकॉर्ड सबसे पहले इजिप्ट के साथ साइन हुआ था और उसके बाद जॉर्डन के साथ साइन हुआ था, तो 1970s की बात करें, लेट 1970s की बात करें तो इजिप्ट के साथ एग्रीमेंट साइन किया था, और मिड 1990s की बात करें तो जॉर्डन के साथ इसको साइन किया गया था। अब थर्ड कंट्री है यूएई जिसके साथ एकॉर्ड साइन किया गया है। काफी दिनों से इजराइल एंड यूएई काफी अच्छे रिलेशनशिप्स में थे, उनका यह कहना था कि नाउ सब कुछ भूलना पड़ेगा और हमें थोड़ा बिजनेस ओरिएंटेड काम करना पड़ेगा। नाउ यूएई का एक कहना है कि जब तक पैलेस्टीन को उनका पूरा हक नहीं मिलता, तब तक हम अपना ऑफिस ये इजराइल के अंदर ओपन नहीं करेंगे, हम अपना हाई कमिश्नर ऑफिस या एम्बेसडर वाला ऑफिस इजराइल के अंदर ओपन नहीं करेंगे। तो इजराइल के ऊपर अभी एक प्रेशर है कि थोड़ा सा उनको पैलेस्टीन को सपोर्ट करना पड़ेगा। इंडिया का रोल क्या है, इंडिया कहां पे आता है, इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। इंडिया इज अ वेरी डिप्लोमेटिक कंट्री, इसराइल इज वन ऑफ द बेस्टेस्ट फ्रेंड ऑफ इंडिया, नो डाउट अबाउट दैट। मोदी साहब फ्रेंडशिप डे के दिन इसराइल के बारे में, फ्रेंडशिप के बारे में मेंशन करते हैं, के नेतन्याहू के बारे में मेंशन करते हैं जो इजराइल के हेड है, कि भाई वो मेरे बेस्टेस्ट फ्रेंड है। बट एट द सेम टाइम पैलेस्टीन को हम लोग फंडिंग प्रोवाइड करते हैं कि वहां पे हेल्थ स्ट्रक्चर, एजुकेशन स्ट्रक्चर और पॉवर्टी रिडक्शन हो सके। तो इंडिया दोनों कंट्री के साथ प्रॉपर रिलेशन मेंटेन करता है। लास्ट टाइम जब मोदी साहब इसराइल गए थे तो उसी वक्त में हमारे प्रेसिडेंट साहब पैलेस्टीन गए थे, सो वी मेंटेन द बैलेंस। इंडियाज हाईएस्ट अथॉरिटी वेंट टू पैलेस्टीन एंड इंडियाज मोस्ट फेमस एंड पावरफुल अथॉरिटी वेंट टू इसराइल, सो यस वी हैव मेंटेन अ वेरी गुड रिलेशन विद दीज कंट्रीज। इंडिया इज ऑल्सो इन द फेवर ऑफ कि पैलेस्टीन को थोड़ा फ्रीडम मिलना चाहिए, पैलेस्टीन को थोड़ा इंडिपेंडेंस मिलना चाहिए, बट एट द सेम टाइम हम इसराइल की सोवर्निटी या इसराइल के इंडिपेंडेंस पे क्वेश्चन मार्क रेज नहीं करते हैं, एंड दैट्स व्हाई बोथ दीज कंट्रीज आर गुड फ्रेंड्स ऑफ इंडिया, सो दैट्स व्हाई हमें यहां पे ट्रबल करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। नाउ यहां पे आपका इजराइल है, के और यहां पे आपका यूएई है। यूएई की अगर बात की जाए, कतार, बहरीन, मस्कट, ऑल दीज कंट्रीज आर नियर बाय। पर्शियन गल्फ वाली कंट्री है, तो ये पहली पर्शियन गल्फ कंट्री है जिसने इजराइल के साथ एकॉर्ड साइन किया हुआ है, ऐसा भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, तो थोड़ा यहां पे ध्यान रखिएगा दोस्तों। के नाउ यूएई की बात करें तो अच्छा पर्शियन गल्फ के अंदर आता है, सऊदी अरेबिया उनके बगल में, यहां पे ओमन है, के कतार
be nearby country hai, but UAE is doing a very good job to handle this situation and they are doing a wonderful scenario over here. Saudi Arabia aur UAE ki baat kare to they are also very good friend of India. Okay, India ke sath inka bhi relations kafi acche. Okay, ek Iran thi jo bhi acha relation India se maintain karti thi, but unfortunately thodi si khatas filhal ke condition mein aayi hui hai, but anyways that is not the issue right now. Okay, to ye point yaad rakhna, yahan pe kafi questions aapko puche jayenge. Ab dekhte hain, under the agreement Israel would suspend its plans to annex the parts of the West Bank. Now, अब West Bank का जो पार्ट था, वो पार्ट जो Palestine के हाथ में था, वो पार्ट लेने की कोशिश इजराइल करने वाला था, पर ये accord sign होने के बाद अभी West Bank को हाथ नहीं लगा सकते, वो पार्ट ऐसे ही छोड़ना होगा, and that is the important thing. So UAE and Israel they decided कि after signing this act, they are not going to interfere into Palestinian role, into Palestinian administration or into their land, and that is the most important thing over here. यहाँ पे याद रखिएगा दोस्तों, काफी questions यहाँ पे पूछे जाएंगे. Okay, चलो. Now देखिए, after 49 years, Israel and the UAE Emirates fully normalized their diplomatic relations. So after 49 years, their relations, diplomatic relations is fully normalized. पर अभी भी पूरी तरीके से normalized नहीं हुए हैं, because UAE का ये कहना है कि जब तक आप West Bank या Palestine को signify नहीं करते, आप उसको understand नहीं करते, तब तक हम लोग अपना एक diplomatic office Israel के अंदर open नहीं करेंगे. तो यहाँ पे ties अच्छे होना बहुत जरूरी है. Okay? Yes, obviously there is a boundaries between them. Boundary तो हमेशा रहेगी, land boundary वाला scenario तो हमेशा रहेगा, किसने मना किया हुआ है. Okay, but the scene is that कि उसी country के अंदर ये problem काफी ज़्यादा होती है. Okay. Now अभी देखिए, UAE and Israel plan to exchange embassies and the ambassadors in the beginning cooperation on the broad range of areas including tourism, education, healthcare, trade and security. तो किन areas में इन्होंने focus किया अब्राहम agreement के अंदर? उनका focus है tourism के ऊपर, education, healthcare, trade and security. इन चीजों के ऊपर काफी ध्यान दिया गया है कि यहाँ पे हमारा focus काफी रहेगा. देखिए, UAE is the third Arab nation after Egypt and Jordan to announce the active ties with the Israel. तो ये तीसरा Arabian country है जिसने agreement sign किया है. मैंने कहा था late 1970s की बात करते, तो यहाँ पे agreement sign किया था Egypt ने, और अगर 1994 की बात करते हैं तो जॉर्डन ने एग्रीमेंट साइन किया था इज़राइल के साथ, जिसको अब्राहम एग्रीमेंट कहते हैं. तो याद रखिएगा दोस्तों, यहां पे काफी क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे, ये आपके लिए बहुत मैटर करेगा. ओके, यस, पीडीएफ संतोष, देयर इज ऑलवेज अ पीडीएफ. आपको कमेंट सेक्शन से, जो हमारा कमेंट सेक्शन होता है, यहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगा मेरे दोस्त. ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं, नेक्स्ट न्यूज की तरफ हम लोग जाते हैं. नाउ नेक्स्ट न्यूज इज रिगार्डिंग नाइजीरिया. इंडिया नाइजीरिया, दे हैव साइंड एमओयू फॉर द स्पेस कोऑपरेशन. के नाउ स्पेस के लिए इंडिया बहुत बहुत बेहतरीन तरीके से इंडिया काम करती है. रिसेंटली मुझे बताइए, इसरो ने कौन सी कंपनी बनाई है? इसरो ने रिसेंटली कौन सी कंपनी बनाई है जो कंपनी कमर्शियल लेवल पे काम करती है? बिकॉज नाइजीरिया के साथ जो एग्रीमेंट हुआ है वो इसरो की उस कंपनी ने साइन किया हुआ है. तो कोई बताएगा मुझे आप में से कि विच कंपनी वी हैव रिसेंटली क्रिएटेड अंडर इसरो? चलो आगे बढ़ते हैं, इस न्यूज को कवर अप करते हैं, दैट इंडिया नाइजीरिया वी हैव साइंड एन एग्रीमेंट रिगार्डिंग द दिस थिंग. नाइजीरिया की बात करते हैं, नाइजीरिया कहां पे आता है? कि यू कैन सी द मैप ओवर हियर. ओके, ग्लोब का मैप आप देख सकते हो, तो अफ्रीकन नेशन है नाइजीरिया, यू कैन सी ओवर हियर. गल्फ ऑफ गिनिया, यहां पे ये आता है. ओके, वन ऑफ द वेरी गुड, वन ऑफ द वेरी बिग कंट्री, दैट इज नाइजीरिया इज देयर. ओके, तो थोड़ा सा नाइजीरिया को आगे बढ़ के देखते हैं. ओके, स्काई रूट इज नॉट द नेम ऑफ द ऑफ दैट कंपनी माय डियर फ्रेंड. ओके, No, absolutely. मैं Skyroot की बात ही नहीं कर रहा हूं. I am Skyroot is a private company. I am talking about the company created by ISRO. के कंपनी क्रिएटेड बाय इसरो, ध्यान दो, Skyroot की बात नहीं हो रही है. Skyroot Aerospace इज अ प्राइवेट कंपनी, वो इसरो के साथ मिलकर काम करी, जैसे SpaceX करती है. के मेरा क्वेश्चन वो नहीं था, क्वेश्चन आपका आंसर गलत हो सकता है. के नो एब्सोल्युटली नॉट. के अंशुल, अंतरिक्ष के बाद कौन सी कंपनी स्टार्ट की गई है? चलो नाउ नाइजीरिया की बात करें, अबुजा इज द हेडक्वार्टर, आप देख सकते हो कैमरून उसके बगल में आता है. ओके, चलो आगे बढ़ते हैं. एग्जैक्टली किस कंपनी की मैं बात कर रहा था, उस कंपनी के ऊपर हम लोग आएंगे, उस कंपनी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, पर उसके पहले ध्यान दीजिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री की तरफ से एग्रीमेंट या एमओयू साइन हुआ है. के उसके बाद हम बात करते हैं, दैट इंडिया नाइजीरिया कोलैबोरेशन इन द स्पेस साइंस, प्लैनेटरी एक्सप्लोरेशन, ग्राउंड स्टेशंस, डेवलपमेंट ऑफ माइक्रो एंड मिनी सैटेलाइट्स. सो ऑल दीज एग्रीमेंट्स वी हैव साइन विद देम, एंड दैट इज द सिनेरियो.
अंतरिक्ष इज अ वेरी वेरी ओल्ड कंपनी, अंतरिक्ष काफी पुरानी है। जो नई कंपनी बने है जिसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, NSIL, ये नई कंपनी है जो इसरो ने रिसेंटली बना के रखी है, जिसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु के अंदर है। अंतरिक्ष पहले से बना हुआ था, अंतरिक्ष अभी नहीं बना हुआ है। सो अंतरिक्ष है और न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड है। स्काईरूट इसरो की कंपनी नहीं है, स्काईरूट प्राइवेट कंपनी है जो हैदराबाद से काम करती है। अंडरस्टैंड कीजिए, केवल फैक्चुअल डेटा पढ़ना है और आंसर्स करने ऐसा नहीं होता है, आपको क्वेश्चन समझने भी पड़ेंगे। जो गलती अभी हुई है ये गलती एग्जाम्स में नहीं होनी चाहिए। ओके, सो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड जिसे हम लोग कहते हैं NSIL, ये इसरो ने बनाई हुई नई कंपनी है जो बेंगलुरु से काम करती है। अंतरिक्ष भी कमर्शियल एंगल में ही काम करती है, तो ये बड़े लेवल पे काम करेगी और छोटे लेवल पे न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड काम करती है, और स्काईरूट इज अ प्राइवेट कंपनी, दे आर हेल्पिंग देम। ओके, तो ये गलतियां इसके बाद नहीं होनी चाहिए, प्लीज क्वेश्चन अच्छे से सुन लीजिए कीजिए, ठीक है। चलो अब देखते हैं, कोऑपरेशन इन द रिमोट सेंसिंग कम्युनिकेशन नेविगेशन, इन सब में नाइजीरिया को हम लोग हेल्प करेंगे। तो सैटेलाइट्स को अगर हम लॉन्च करते हैं तो ऑब्वियसली जो हम लोग देखते मैपिंग के सिस्टम बात करेंगे, रिमोट सेंसिंग की बात करेंगे, कम्युनिकेशन की बात करेंगे, इन सब में उनको हेल्प की जाएगी, ताकि उनको फॉरेस्ट्री एनवायरमेंट एग्रीकल्चर माइनिंग वाटरशेड डेवलपमेंट इन सब में प्रॉब्लम नहीं आ सके। कनेक्टिविटी के लिए हमने एक और एग्रीमेंट साइन किया था, पर नॉट डिपेंडिंग ऑन सैटेलाइट। हमने कल मालदीव्स की बात की थी कि मालदीव्स के कुछ आइलैंड को हम कनेक्टिविटी में हेल्प करने वाले हैं। ओके, पर वो कनेक्टिविटी अलग थी, यहां पे कनेक्टिविटी अलग है, यहां पे सैटेलाइट की कनेक्टिविटी की बात की जाएगी, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। नाउ कंपनी का नाम तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, नाइजीरिया की तरफ से भी एक कंपनी है, उनका नाम नहीं देखा तो भी चलेगा, कोई इश्यू नहीं है, पर न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ये आपके लिए बहुत मैटर करेगा, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट न्यूज की तरफ जाते हैं। नाउ अभी तक हमने जो दो न्यूज देखी, दोनों इंटरनेशनल लेवल की न्यूज थी, जहां पे हमने उन कंट्रीज के मैप भी देखे और एग्जैक्ट सिनेरियो क्या है उसके ऊपर भी हमने बात की है। ओके, इजराइल पैलेस्टीन बहुत बड़ा इशू है दोस्तों। ओके, उस इशू में जितनी बात की जाए उतनी कम रहेगी, पर उससे बड़ा न्यूज हमारे लिए यह है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया On 14th of August approved a dividend of 57,128 crore to the government of India. Now, dividend का मतलब क्या होता है? Dividend का मतलब होता है कि जो भी profit हुआ वो profit आप share करोगे। Now, government of India की actually, government of India की company, हम बोल सकते हैं कि जो भी government of India की companies है, जब भी वो companies profit में जाती है तो अपना share या अपना dividend वो अपने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ शेयर करती है। तो आरबीआई को भी करना पड़ेगा, बिकॉज आरबीआई ऑब्वियसली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर वर्क करती है। सो आरबीआई अपना डिविडेंड शेयर कर रहा है इस साल का 57,128 करोड़, दैट इज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी। सो यहां पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत खुश हो गई होगी, क्योंकि इनको काफी बड़ा अमाउंट ऑफ मनी मिला है खर्च करने के लिए। यह पैसा बजट में कैलकुलेट नहीं किया जाता। एक और चीज मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं कि दिस मनी इज नॉट मेंशन इन द बजट। यह पैसा बजट में मेंशन नहीं करते। तो जब हम लोग बजट प्रेजेंट करते हैं, जिसमें जो रिसिप्ट्स आती है, उस रिसिप्ट्स के अंदर, उस इनकम के अंदर इस पैसे का वैल्यूएशन नहीं होता है। सौरभ ने एक अच्छा पॉइंट मेंशन किया जो मैं बताने ही वाला था, और सौरभ ने पॉइंट मेंशन कर दिया कि यस, सेक्शन 47 ऑफ आरबीआई एक्ट 1934। मैडम, आरबीआई ने 1935 से काम करना शुरू किया था, पर उनका एक्ट 1934 में आया था। तो सेक्शन 47 ऑफ आरबीआई एक्ट 1934 के तहत ये पैसा ट्रांसफर किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। तो याद रखना कौन सा सेक्शन है, सेक्शन के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। लास्ट टाइम जब उर्जित पटेल साहब ने रेजिग्नेशन दिया था, तब यही इशू चल रहा था कि पैसे ट्रांसफर करने हैं कि नहीं करने हैं। ओके, और तब एग्जाम में क्वेश्चन आया था रिगार्डिंग सेक्शन 47। तो यहां पर गलती नहीं होनी चाहिए, यह पॉइंट याद रखना। सो आरबीआई started working from 1935, but its act was in 1934. Okay, यहाँ पे section याद रखिए, RBI का headquarter कहाँ है पूरे देश को पता है। Okay, वो factual data में जाने से अच्छा इसके तरफ ध्यान दीजिए कि exactly हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं। Okay, देखिए, the decision was taken by Central Board of RBI मेट अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ गवर्नमेंट गवर्नर शक्तिकांता दास। ओके, अभी सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं आरबीआई के, उनकी रिसेंटली मीटिंग हुई। ऑब्वियसली उस मीटिंग को हमेशा आरबीआई गवर्नर हेड करेंगे, और उस मीटिंग में डिसाइड किया गया कि हम लोग इतना पैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देंगे। इसके अलावा कंटीजेंसी रिस्क बफर 5.5%। नाउ ये क्या होता है कंटीजेंसी रिस्क बफर? कंटीजेंसी का मतलब है कि इमरजेंसी, अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन आती है, कुछ प्रॉब्लम आती है, तो उसके लिए थोड़ा बहुत पैसा आरबीआई के पास भी होना चाहिए। तो 5.5% हमने निकाल के रखा है। तो जितना भी इनकम आरबीआई का हुआ है उसमें से 5.5% पैसा हमने बफर की तरह रखा हुआ है, और 57,000 करोड़ का पैसा हमने दे दिया है टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी खुश, बफर भी बना हुआ है, तो वो भी प्रॉब्लम नहीं है।
अब आरबीआई पैसे कहां से कमाती है? आरबीआई का जो करेंसी का बिजनेस है, करेंसी प्रिंट करना, मार्केट में करेंसी लाना, वो एक इनकम का सोर्स है। दूसरा बैंकिंग फंक्शन, आरबीआई इज अ वर्किंग लाइक अ बैंक फॉर द अदर बैंक्स एज वेल एज फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो बाकी बैंकों को लोन देती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लोन देती है, इसके अलावा आरबीआई बाकी कंट्रीज में भी पैसा इन्वेस्ट करती है। तो यहां से जो इनकम आएगा वो सारा उनका इनकम सोर्स होता है। तो यस, आरबीआई इज ऑल्सो वर्किंग लाइक अ बैंक फॉर अदर बैंक्स एज वेल एज फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो यहां पर हमें ध्यान रखना पड़ेगा। ओके, गवर्नमेंट शेयर, ओके, ऐसा नहीं होता है मैम कि गवर्नमेंट के कितने परसेंट शेयर है। ओके, आरबीआई कंप्लीटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है। ओके, तो यहां पे शेयर होल्डिंग की बात नहीं होगी कि किसकी कितनी शेयर होल्डिंग होती है, यहां कंपनी की तरह बात नहीं करेंगे। आरबीआई कोई प्राइवेट मार्केट में अपने शेयर्स नहीं बेचती, आरबीआई कंप्लीटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ही है, कंप्लीटली नेशनलाइज ही है। तो जो प्रॉफिट बनता है वो प्रॉफिट गवर्नमेंट के साथ केवल शेयर किया जा रहा है। यहां पे डिविडेंड वर्ड यूज किया, इसका मतलब हम डायरेक्टली उनका परसेंटेज ऑफ शेयर वगैरह नहीं पूछेंगे, बिकॉज और किसी के शेयर उसके अंदर नहीं है। ओके, तो यहां पर आप नहीं जाना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अकॉर्डिंग टू बिमल जालान कमिटी, यस पूजा, मैं उसी पॉइंट के ऊपर बात करने वाला था। जब लास्ट टाइम उर्जित पटेल साहब का इश्यू हुआ था, जब उर्जित पटेल साहब ने रेजिग्नेशन दे दिया था, तो एक कमेटी बनाई गई थी, कमेटी का नाम था बिमल जालान कमेटी। बिमल जालान कमेटी ने कहा था कि पैसा किस तरीके से ट्रांसफर करना है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, करना है कि नहीं करना है, इन सब के ऊपर बिमल जालान कमेटी ने रिकमेंडेशंस दिए थे, और वही रिकमेंडेशंस हम लोग फॉलो करते हैं और उसी के तरह हम लोग पैसे ट्रांसफर करते हैं। तो यस, एब्सोल्युटली राइट, बिमल जालान कमेटी, ये कमेटी बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी, बिकॉज ये कमेटी क्रिएट की गई थी ये पैसे ट्रांसफर वाली जो प्रोसेस है इस प्रोसेस के बारे में, और जहां पर बहुत अच्छी तरीके से मेरे ख्याल से पूजा ने वो पॉइंट मेंशन किया हुआ है। फ्लोर, नो नो, वी डोंट हैव एनी फ्लोर फॉर द कंटीजेंसी रिस्क बफर, इट विल बी डिपेंडिंग ऑन आरबीआई दैट हाउ मच अमाउंट ऑफ कंटीजेंसी दे हैव टू मेंटेन। डिफरेंट आरबीआई गवर्नर्स, डिफरेंट आरबीआई बोर्ड कैन डिसाइड दैट पर्टिकुलर थिंग। ओके, सो देयर इज नो बाइंडिंग फॉर दैट कि कितना फ्लोर होना चाहिए और कितनी कैप होनी चाहिए, एब्सोल्युटली नथिंग। ओके, राइट नाउ 5.5% इज द सिनारियो, ठीक है। चलो, नाउ एक क्वेश्चन है हमारे दोस्त का, क्लियरली एक्सप्लेन अबाउट इन्फ्लेशन एंड रेपो रेट। ओके संतोष, विल टॉक अबाउट इन्फ्लेशन एंड रेपो रेट, थोड़ी देर से हम बात करते हैं, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। चलो, एक और बात है जो इस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के मीटिंग में डिसाइड की गई, दैट सेटिंग अप ऑफ एन इनोवेशन हब। हमने देखा था कुछ दिनों पहले जब मॉनेटरी पॉलिसी आई थी, तो मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी ने कहा था कि हमें इंडिया में इनोवेशन हब क्रिएट करना है। तो इनोवेशन हब क्रिएट करने के लिए भी डिस्कशन इस बोर्ड मीटिंग में हुआ कि वो इनोवेशन हब कैसे क्रिएट करे, उसके अंदर क्या क्या रूल्स रेगुलेशंस रहे, उसको हेड कौन करेगा, इसकी सबकी बात हो रही है। इनोवेशन हब का मतलब यहां पे ये है कि जो नई नई कंपनियां आती है डिजिटल बैंकिंग में, उन कंपनियों को हेल्प करने के लिए ये इनोवेशन हब वर्क करने वाला है, एंड दैट इज देयर मोस्ट इंपॉर्टेंट जॉब। ओके, आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर्स ने ऑब्वियसली ये मीटिंग अटेंड की थी, बिकॉज दे आर द पार्ट ऑफ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। ओके, देखते लास्ट ईयर का सिनारियो क्या है। देखिए, लास्ट ईयर 1.76 ट्रिलियन रुपीज हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ट्रांसफर किए थे, मींस आरबीआई ने ट्रांसफर किए थे, उसमें से 1.23 ये डिविडेंड था, एंड 52.640 करोड़ ये सरप्लस कैपिटल था। सरप्लस कैपिटल का मतलब है जो एक्स्ट्रा पैसे उनके पास थे, के वो एक्स्ट्रा पैसे भी उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को दिए थे। इस बार केवल डिविडेंड दिया हुआ है, इस बार कोई सरप्लस अमाउंट नहीं दिया, यहां पे केवल डिविडेंड दिया गया है, जो डिविडेंड आरबीआई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हक होता है अंडर सेक्शन 47, तो यहां पे याद रखेगा। के मालेगाम कमिटी वाज रिगार्डिंग माइक्रो क्रेडिट, वो माइक्रो क्रेडिट के लिए थी मालेगाम कमिटी, वो यहां पे नहीं थी, ठीक है। तो वो माइक्रो क्रेडिट के लिए यूज की गई थी, मालेगाम कमिटी का रोल यहां पे नहीं आएगा, ठीक है। चलो, नाउ IFSCA नहीं है, एब्सोल्युटली नहीं है, IFSCA के वो हेड नहीं है। ओके, नाउ देयर वाज वन क्वेश्चन रिगार्डिंग अवर फ्रेंड, इन्फ्लेशन एंड रेपो रेट का सीन क्या होता है। दोस्त, मैं आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करता हूं इन्फ्लेशन और रेपो रेट किस तरीके से वर्क करते हैं। वैसे नॉर्मली इस न्यूज को हम हमारे फाइनेंशियल समाचार के न्यूज के अंदर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, कि यहां पे तो मैंने आपको आइडिया दे दी, पर वहां पे डिटेल में डिस्कस करेंगे, ध्यान दीजिए। नाउ व्हाट वी वर डिस्कसिंग, दैट इन्फ्लेशन इज महंगाई। दोस्त, महंगाई कब बढ़ेगी, जब पैसा ज्यादा आएगा मार्केट में, जब मार्केट में ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी आती है तो डिमांड क्रिएट होगी, और डिमांड क्रिएट होने के इन्फ्लेशन बढ़ सकता है। तो आरबीआई क्या करता है, आरबीआई अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए, इंटरेस्ट अगर हमने बढ़ा दिए तो मार्केट में पैसा कम आएगा, बिकॉज लोन आपको महंगे में मिल रही है, तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की कोशिश आरबीआई करती है। तो अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ गए तो लोग कम लोन लेंगे, अगर लोगों ने कम लोन लिया तो मार्केट में लिक्विडिटी भी कम आएगी, तो उससे इन्फ्लेशन के ऊपर इंपैक्ट हो सकता है। सो दैट्स व्हाई दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। तो इसलिए इन्फ्लेशन और आरबीआई का रोल इस तरीके से प्ले होता है। तो रेपो रेट जब हम चेंज करते हैं, तो रेपो रेट चेंज करने की वजह से ऑटोमेटिकली
भी बैंकों के इंटरेस्ट रेट भी चेंज होने वाले हैं और जिसका इंपैक्ट इंडिया के मनी फ्लो के ऊपर होता है डिमांड साइड में, तो इसके तरफ ध्यान रखिएगा, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा मैटर करता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नो आरबीआई डायरेक्टर्स, नो देर आर नॉट सिक्स, देर आर 21 पीपल वर्किंग इन द आरबीआई के डायरेक्टर, आरबीआई के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में 21 मेंबर्स होते हैं, 6 मेंबर्स नहीं होते हैं। ओके, 21। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के तरफ जाते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। नाउ नेक्स्ट न्यूज के ऊपर आते हैं। ठीक है, यहां पे किसी को डाउट था, कुछ क्वेश्चन पूछना है आपको रिगार्डिंग दिस न्यूज, बिकॉज दैट न्यूज जो हमने अभी आरबीआई वाली डिस्कस की थी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी क्वेश्चन वहां पे आ सकते हैं, थोड़ा वहां पे ध्यान रखिएगा, इट मैटर्स अ लॉट। ठीक है, नाउ एनी क्वेश्चन यू वॉन्ट टू आस्क रिगार्डिंग दैट, कुछ क्वेश्चन आपको पूछना है के यस, चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। नाउ नेक्स्ट न्यूज इज रिगार्डिंग गोवा, गोवा के बारे में। गोवा गवर्नमेंट साइन द ट्राइपैट्रिएट एग्रीमेंट टू कैरी आउट द जर्मन ड्यूअल वोकेशनल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग इन 10 इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट ऑफ द स्टेट। Now, जर्मन ट्रेनिंग, ओके, जर्मन ट्रेनिंग, यस आरोही, एब्सोल्यूट राइट, एनआईपीएफपी के वो चेयरमैन है फिलहाल उर्जित पटेल साहब, एब्सोल्यूटली राइट, ओके, एनआईपीएफपी का फुल फॉर्म कोई बताएगा? यस, जल्दी से, यस आरोही, एब्सोल्यूट राइट, कि वो एनआईपीएफपी के फिलहाल चेयरमैन बने हुए, के वहां से मेरे ख्याल से यार मैं उनका नाम भूल गया, टैक्सेशन का लॉ जिन्होंने सबसे पहले जीएसटी के बारे में रिकमेंडेशन दिया था, के टास्क फोर्स थी हमारी, उन्होंने रिजाइन कर दिया, वो रिटायर हो गए, उसके बाद वहां पे उर्जित पटेल साहब को चेयरमैन बनाया गया था, के एब्सोल्यूटली राइट, एब्सोल्यूटली राइट, ओके, वेरी गुड आंसर। चलो आरबीआई कैन ऑल्सो है एनपीए, नो दीपांशु, आरबीआई का एनपीए वाला सीन नहीं होता है, ओके, नहीं, ओके, आप उस एंगल में मत सोचिए कि आरबीआई अपना एनपीए, वो सारी चीजें वहां पे नहीं होती है, वो एग्जैक्टली अलग तरीके से काम करता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक फाइनेंस एंड पॉलिसी, नेहा, एब्सोल्युटली राइट आंसर। तो जो लोग पूछ रहे थे कि उर्जित पटेल अभी न्यूज में चल रहे थे, तो क्यों न्यूज में चल रहे थे, तो हमारे पास एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम हमारा है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक फाइनेंस एंड पॉलिसी, इस इंस्टीट्यूट के चेयरमैन उर्जित पटेल साहब है, वो फिलहाल उसको हैंडल कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ओके, अब आते हैं गोवा के ऊपर। गोवा में हमें स्किल एजुकेशन या वोकेशनल एजुकेशन प्रोवाइड करना है, इसलिए गोवा गवर्नमेंट ने दो जर्मन कंपनियों के साथ एग्रीमेंट साइन किया हुआ है, अब उसके ऊपर बात करते हैं। देखिए सीमेंस नाम की कंपनी है और उसके अलावा गीज, ये दोनों जर्मन बेस्ड कंपनी है, सो दे हैव वन एग्रीमेंट विद दिस कंपनीज, इनके साथ एग्रीमेंट साइन हुआ है कि जो वोकेशनल ट्रेनिंग है या जो आईटीआई होता है, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, यहां पर ट्रेनिंग दिया जाएगा और वो ट्रेनिंग भी थोड़ा लाइक इंटरनेशनल लेवल का होगा, जो जर्मनी की दो बड़ी कंपनियां इंडिया में प्रोवाइड करने वाली है। यहां पर सिंपल क्वेश्चन आएगा कि एग्जैक्टली विच कंपनीज आर हैविंग एग्रीमेंट विद द गोवा गवर्नमेंट रिगार्डिंग वोकेशनल एजुकेशन, तो गीज एंड सीमेंस, ये दोनों के नाम याद रखना, दोनों जर्मन बेस्ड कंपनी है और जो गोवा गवर्नमेंट को यहां पर हेल्प कर रही है, बिल्कुल भी गलती नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो यहां पर याद रखेगा। चलो आगे बढ़ते हैं, यस नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसी के अंदर, इनिशिएटिव वुड एड्रेस द प्रेसिंग नीड फॉर ट्रेनिंग एंड एनेबलिंग इंडियाज यूथ एम्प्लॉयमेंट एंटरप्रेन्योरशिप एंड कम्युनिटी एंटरप्राइजेस। नाउ देयर इज अनदर पॉइंट दे हैव मेंशन, लुक हमें इंडिया में वैसे भी स्किल इंडिया की हम बात करते हैं कि भाई स्किल्स आने चाहिए, तो यहां पर अगर वोकेशनल एजुकेशन के थ्रू स्किल्स प्रोवाइड होते हैं तो जॉब गारंटी, जॉब सिक्योरिटी और एक कंफर्मेशन भी मिलेगा और प्लस इंडिया काफी स्किलफुल हो सकता है। गोवा बहुत स्मॉल स्टेट है बट स्टिल दे आर डूइंग अ वेरी गुड जॉब रिगार्डिंग दिस एग्रीमेंट, तो यहां पे गड़बड़ मत कीजिएगा। देखिए गवर्नमेंट क्लेम फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड कोलैबोरेशन बिटवीन द गवर्नमेंट, इंडस्ट्री एंड इंटरनेशनल डेवलपमेंट स्किल ट्रेनिंग गोवा। ओके, नाउ इंटरनेशनल डेवलपमेंट, गीज की अगर बात करें तो गीज नॉर्मली फंडिंग प्रोवाइड करेगा, सीमेंस ट्रेनिंग देने वाला है और गोवा के अंडर ये सारा काम होने वाला है, दैट्स व्हाई ट्राइपैट्रिएट, तीन पार्टीज यहां पे इन्वॉल्वड है, तो यहां पे गलती मत कीजिएगा, बहुत ज्यादा मैटर करेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। Now, this is the big news, a really, really very big news and very, very good news. Jamia Millia Islamia University, जो दिल्ली में काम करती है, now it got the first position among the central universities in the country for ranking released by Ministry of Education. अभी HRD Ministry नाम नहीं रहेगा, अभी नाम है Ministry of Education. जल्दी से मिनिस्टर साहब का नाम बता दीजिए, फास्ट के मिनिस्टर साहब का नाम बता दीजिए कि who is the minister?
नाउ जामिया मिलिया इस्लामिया की बात करेंगे, ये थोड़ा अलग रैंकिंग है। यहां पे केवल यूनिवर्सिटी का रैंकिंग होता है जिनके एचआरडी या एजुकेशन मिनिस्ट्री के साथ एमओयू है, और उनमें सबसे बेस्ट लाइक कितनी एडमिशंस हुई है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे मैनेज किया है, वर्क फोर्स या काम कैसे चल रहा है, इसके बेसिस पे जामिया मिलिया इज अ टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी इन दिस। के जामिया मिलिया की अगर बात करते तो 1920s में अलीगढ़ में ये यूनिवर्सिटी बनाई गई थी, 1930s में ये यूनिवर्सिटी दिल्ली में शिफ्ट करवा दी गई थी इन 1930s। तो पहले बेसिकली अलीगढ़ में बनी थी, बाद में उसको दिल्ली में शिफ्ट करवाया गया था, एंड वन ऑफ द वेरी फेमस। ओके यस, पोखरियाल साहब की बात करेंगे, एब्सोल्युटली राइट। ओके के सो नो, प्रकाश जावड़ेकर नहीं है यहां पे, पोखरियाल निशांक, रमेश पोखरियाल की बात करेंगे, वो एजुकेशन मिनिस्टर है। ओके देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ग्रेड स्कोर परफॉर्मेंस ऑफ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज बेस्ड ऑन द पैरामीटर फिक्स बाय द एमओयू। के एमओयू हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हुई है। एक्चुअली आपको आपको सरप्राइज होगा कि सबसे पहला एमओयू ऐसे रैंकिंग के लिए ये जामिया मिलिया ने ही साइन किया था गवर्नमेंट के साथ। तो सबसे पहला एमओयू जो हमने साइन किया था वो जामिया मिलिया ने ही साइन किया था, बाद में बाकी यूनिवर्सिटीज ने साइन किया था। तो ऑब्वियसली दे वर ऑलवेज रेडी। देखिए, जामिया टॉप अमंग 40 यूनिवर्सिटीज इन द ग्रेडिंग स्कोरिंग परफॉर्मेंस, दे स्कोर 90%। जो ग्रेडिंग है उस ग्रेडिंग में इनका स्कोर 90% है। 90% में आप सोच सकते हो कि यूनिवर्सिटी कितना जबरदस्त तरीके से काम करती है। दूसरी यूनिवर्सिटी, ये भी प्राउड मोमेंट है, राजीव गांधी यूनिवर्सिटी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के अंदर की जो यूनिवर्सिटी है वो सेकंड रैंक पे आती है, और उसके बाद जेएनयू आता है, अगेन दिल्ली 82%। ये तीनों यूनिवर्सिटीज के नाम देख लीजिए, जामिया, राजीव गांधी एंड जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। इन तीनों का सीन है कि बहुत बार हमारा मीडिया इन तीनों के बारे में काफी बुरी बातें करता है, कभी देखा होगा आपने। ओके, काफी एंटी नेशनल एक्टिविटीज के बारे में इनको ब्लेम किया जाता है, पर जब एजुकेशन की बात आती है तो मार्क माय वर्ड, दीज यूनिवर्सिटीज आर रियली रियली वेरी बेस्ट, रियली रियली वेरी परफेक्ट, बिकॉज ऑफ सम फ्यू पीपल यू कैन नॉट ब्लेम द होल यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी इज डूइंग गुड जॉब। के कुछ लोग होते हैं, कुछ स्टूडेंट्स हर कॉलेज में होते हैं जो थोड़े खुराफाती होते हैं, दैट डजंट मीन द कॉलेज इज बैड। तो याद रखना, जेएनयू की बात करेंगे, राजीव गांधी और जामिया मिलिया की बात करेंगे, थ्री आर डूइंग अ वेरी वेरी गुड जॉब, यहां पर गड़बड़ मत कीजिएगा, ठीक है। चलो आगे देखिए, द रैंक वॉज बेस्ड ऑन द पैरामीटर लाइक नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु गेट एडमिटेड ईच ईयर, द रेंज ऑफ डायवर्सिटी अमंग द स्टूडेंट्स एंड द स्टूडेंट टीचर रेशो। इन ये कुछ बेसिस है जिनके भरोसे हम लोग कैलकुलेट करते हैं, प्लस लाइक यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन कितने हो रहे हैं, यहाँ पे PhDs कितनी हो रही है, फेलोशिप्स किस तरीके से हो रही है, कितना डायवर्सिफाइड एनवायरमेंट है, ये सारी चीजें भी इन यूनिवर्सिटीज के अंदर चेक की जाती है, जिसके भरोसे रैंकिंग प्रोवाइड की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। यस, फोर्थ पे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी आती है, एब्सोल्युटली राइट। ओके, पर टॉप थ्री याद रखिए, टॉप थ्री विल बी मोर देन इनफ। ओके, तो यहां पे आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं जाएगी। ओके, IIMs आर नॉट दी यूनिवर्सिटीज, आर दी इंस्टीट्यूशन, वो इंस्टीट्यूशन है। यहां पे यूनिवर्सिटी की बात की जा रही है, दोनों में डिफरेंस होता है माय डियर फ्रेंड। ओके, तो याद रखना, जो IIT IIM और जो बाकी रैंकिंग आती है वो रैंकिंग आती है नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क के। यहां पे केवल यूनिवर्सिटी की रैंकिंग आ रही है। ओके, तो इन दोनों में डिफरेंस होता है, दोनों के तरफ ध्यान रखिएगा। ओके, यहां पे गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं, नेक्स्ट न्यूज की तरफ जाते हैं, ठीक है। ये नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ रैंकिंग फ्रेमवर्क, ये इंस्टीट्यूट्स बताएगा डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी की, कि फार्मेसी में कौन सा अच्छा है, मेडिकल में कौन सा अच्छा है, इंजीनियरिंग में कौन सा अच्छा है, ओवरऑल कौन सा अच्छा है। तो IISc बेंगलुरु की हम बात करते हैं, वो ओवरऑल में टॉप में आता है इस रैंकिंग के अंदर, बट जो रैंकिंग अभी हमने डिस्कस की थी वो रैंकिंग थोड़ी सी अलग थी, ठीक है। दोस्तों जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए यार, ओके, आपके लाइक्स काफी कम है, ओके, हमने काफी डिटेल में न्यूज को डिस्कस किया हुआ है, जल्दी सेशन को लाइक कर दीजिए। और मेरे ख्याल से आज काफी कम लोग आए, 15 अगस्त है, शायद आज सबने छुट्टी ले ली है। ओके, पढ़ाई से छुट्टी वैसे होती नहीं है, कोई बात नहीं, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। ओके, नाउ पंजाब अगेन अनदर फर्स्ट रैंक, पंजाब को एक फर्स्ट रैंक मिला है, पर किस चीज में मिला देखते हैं, ऑपरेशनलाइजेशन ऑफ हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स। ना आपको पता होगा, आयुष्मान भारत और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंदर हम लोग बात करते हैं कि दो चीजें होगी, पहला हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगा और दूसरा हम लोग हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स क्रिएट करेंगे। तो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर जो हमने हर स्टेट में क्रिएट किए, उसमें सबसे अच्छा ऑपरेशनल वर्किंग ये पंजाब गवर्नमेंट का रहा है, ऐसा यूनियन गवर्नमेंट के डेटा से पता चला है। सो पंजाब गवर्नमेंट डिड द टॉप थिंग अंडर हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स का ऑपरेशनलाइजेशन, मींस उनका वर्किंग बहुत अच्छे से चल रहा है, डॉक्टर्स है, नर्सेस है, इक्विपमेंट सही है, सारे
सारे प्रोवाइडेड है, और ये ऐसे कंडीशन में जब कोविड 19 चल रहा है, कोविड 19 के केस में भी देयर हॉस्पिटल्स, देयर हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स आर परफॉर्मिंग वेरी वेल एंड पीपल आर विजिटिंग द सेंटर्स। देखिए उनका फुटफॉल, देखिए फुटफॉल का मतलब है कितने लोगों ने विजिट किया है, 28.1 लाख फुटफॉल्स इन लास्ट 5 मंथ्स। सो पीपल आर ट्रस्टिंग दीज इंस्टीट्यूट क्रिएटेड इन पंजाब बाय पंजाब गवर्नमेंट। नॉर्मली ऐसा होता है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाने से लोग डरते हैं के, और कोविड 19 में तो बहुत डरते हैं, बट यहां पे आप देख सकते हो कि लोग प्राइवेट से ज्यादा फुटफॉल आपको पंजाब के अंदर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में दिखेगा। इसका मतलब सही में कुछ अच्छा काम किया गया होगा बाय द पंजाब गवर्नमेंट। और ये डेटा पंजाब गवर्नमेंट का नहीं है, डेटा इज गिवन बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड विच इज अ वेरी वेरी गुड न्यूज। ओके अगेन ये सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए आता है बिकॉज आयुष्मान भारत जो हम लोग प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की बात करते हैं उसके तहत ये सेकंड स्कीम है। एक में हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करेंगे और दूसरे में हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स क्रिएट करने पड़ेंगे। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को पूछता हूं, कोई मुझे बताएगा कि पंजाब गवर्नमेंट के हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम का नाम क्या है? अभी 2-4 महीने पहले पंजाब गवर्नमेंट ने उस हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम का अनाउंसमेंट किया था, तो कोई मुझे बताएगा कि पंजाब गवर्नमेंट के हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम का नाम क्या है? आयुष्मान भारत तो भाई पूरे देश के लिए है, पर पंजाब के हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम का नाम क्या है जल्दी से बताइए। यस चलो देखते हैं यहां पे, द ओपीडी सर्विसेज, देन आरसीएच सर्विसेज दैट इज रूरल सेंटर्स फॉर हेल्थ केयर हम बात करेंगे, देन प्रिवेंटिव क्यूरेटिव क्लिनिकल सर्विसेज, कम्युनिकेबल एंड नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस। कम्युनिकेबल का मतलब जो स्प्रेड होता है जैसे कोविड 19, नॉन कम्युनिकेबल का मतलब डायबिटीज जैसे डिजीज है जो नॉन कम्युनिकेबल है, उसके लिए काफी अच्छा वर्क यहां पे किया गया है। देखिए 1600 कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स and 823 candidates will be appointed as a CHOs in the end of the year. तो देखिए 1600 community health officers, so doctors के अलावा community health officers भी काफी ज्यादा काम कर रहे हैं। okay? yes, कोई बताएगा मुझे सरबत सेहत योजना या सरबत सेहत योजना हम लोग कहेंगे, या सरबत सेहत योजना जो है, सरबत सेहत योजना के अंदर वहां पे हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड किए जा रहे हैं। बहुत बढ़िया। ओके सरबत सेहत बीमा योजना, यस विकी दैट्स अ गुड पॉइंट, आगे एक सरबत लगा दीजिए, सरबत ही नहीं है सरबत है। ओके सरबत है सरबत ही नहीं है सरबत सेहत बीमा योजना इज द नेम ऑफ द स्कीम स्टार्टेड बाय पंजाब गवर्नमेंट, जहां पे हेल्थ इंश्योरेंस के ऊपर बात की जाती है। दोस्तों ये करंट अफेयर्स में आ रहा है, बाय द वे करंट अफेयर्स का पार्ट है, पिछले 4-5 महीने के अंदर की ही न्यूज है के, तो थोड़ा याद रखिएगा, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है चलो पंजाब की बात करते, तो ऑब्वियसली वी नो अबाउट द चीफ मिनिस्टर, गवर्नर भी हमें पता है, कैपिटल है के, स्टेट एनिमल ब्लैक बक की बात करेंगे, स्टेट बर्ड की बात करेंगे तो नॉर्दर्न गोस्ट हॉक इज द नेम, एंड अगर डैम की बात करें तो रंजीत सागर डैम जो रावी रिवर के ऊपर बना के रखा हुआ है। ठीक है तो ये हो गया हमारा पंजाब का न्यूज, और यहां पे पंजाब टॉप कर रहा है। ठीक है आगे बढ़ते हैं, अब इस बार बात करेंगे आसाम की, गुवाहाटी की। नाउ गुवाहाटी या आसाम के अंदर काफी ज्यादा फ्लड आता है, फिलहाल जयपुर फ्लड से भरा हुआ है, और आसाम गुवाहाटी बहुत बार फ्लड से बहुत ट्रबल फेस करते हैं, एंड दिस टाइम एक नया फ्लड अर्ली वार्निंग सिस्टम वहां पर इंप्लीमेंट किया गया है। पर यह इंप्लीमेंटेशन किसने किया है? टेरी, The Energy Resource Institute and NDMA, National Disaster Management Authority. Okay, तो यहां पे याद रखना, यहां पे काफी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके अब फोकस करते हैं कि एग्जैक्टली क्या है। पहले टेरी की इंफॉर्मेशन लेते हैं कि The Energy Resource Institute, जिसको हम लोग टेरी कहते हैं, टेरी 1974 में क्रिएट किया गया था। पहले उसका नाम था टाटा एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट, पहले नाम था टाटा बिकॉज इसको टाटा ने बनाया था। टाटा के एक इंजीनियर थे के दरबारी सेठ नाम के, उनके इंजीनियर थे जो गुजरात में काम करते थे, उन्होंने जेआरडी टाटा को बोला था कि वी शुड क्रिएट सच काइंड ऑफ इंस्टीट्यूट। तो जेआरडी टाटा ने इस इंस्टीट्यूट को क्रिएट किया था जिसका नाम था टाटा एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट। के बाद में ये इंस्टीट्यूट को हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को दे दिया, तो उसमें से टाटा ये नाम हट गया और नाम रखा हमने द एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट टेरी। के अजय माथुर ये फिलहाल इस इंस्टीट्यूट के हेड है जो इसको हैंडल कर रहे हैं, और ये इंस्टीट्यूट काम करती है दिल्ली से। के एनडीएमए की बात करेंगे, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, एनडीएमए ऑब्वियसली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अथॉरिटी है जो डिजास्टर के टाइम पे काम करती है। 2005 से इसने वर्क करना शुरू किया, होम मिनिस्ट्री के अंडर ये काम करती है, ये होम मिनिस्ट्री के अंडर आती है।
टेरी की बात करें तो टेरी की ब्रांचेस केवल दिल्ली में नहीं है, टेरी की ब्रांचेस ऑल ओवर वर्ल्ड है। वॉशिंगटन डीसी की बात करेंगे, लंदन की बात करेंगे, सिंगापुर की बात करेंगे, तो टेरी इज हैविंग ब्रांचेस ऑल ओवर द वर्ल्ड जो एनर्जी रिसोर्स के ऊपर काम करती है। तो यहां पे जो फ्लड वार्निंग सिस्टम है वहां पे टेरी और एनडीएमए जो होम मिनिस्ट्री के अंडर काम करेगा, इन दोनों ने मिलकर एक फ्लड अर्ली वार्निंग सिस्टम गुवाहाटी में लॉन्च करने की बात की हुई है। यहां पर काफी क्वेश्चन आएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है दोस्तों, गड़बड़ मत करना। टेरी की सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की हमने बात कर ली है जिसको 2005 में बनाया गया था। देखते हैं यहां पे हो क्या रहा है एग्जैक्टली। द टूल हैज लॉन्च अलर्ट लोकल अथॉरिटीज इन गुवाहाटी अबाउट द फ्लैश फ्लड्स एंड द हेवी रेनफॉल। जो फ्लैश फ्लड आते हैं या फिर हेवी रेनफॉल आते हैं इसके बारे में यहां पर जानकारी दी जाएगी। देखिए द टेरी प्रोजेक्ट सपोर्टेड बाय एनडीएमए इन कोलैबोरेशन विद द आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट एंड स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। एनडीएमए तो है ही, साथ में स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो आसाम की है वो भी है, और मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी ये भी यहां पे इन्वॉल्व रहेगा। ये सब लोग मिलकर ये अर्ली वार्निंग सिस्टम के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है। इट कैन बी रेप्लीकेट एज अ प्रेडिक्ट ऑफ अर्बन फ्लड इन एनी पार्ट ऑफ द कंट्री। अर्बन फ्लड ये प्रॉब्लम काफी बड़ा है, अर्बन फ्लड के ऊपर काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए। अर्बन फ्लड के ऊपर हम लोग बात करते हैं, चेन्नई में जब फ्लड आया था आज से 2-3 साल पहले, तब से अर्बन फ्लड ये कॉन्सेप्ट काफी फेमस हुआ है कि अगर किसी सिटी में फ्लड आता है तो ऑब्वियसली प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा होती है बिकॉज सिटी में एनक्रोचमेंट बहुत ज्यादा होते हैं। तो इसी के लिए ये पता होना बहुत जरूरी है, तो यहां पर याद रखेगा। नाउ अर्ली वार्निंग सिस्टम की बात करेंगे तो वेदर बेस्ड रिसर्च फोरकास्ट जो WRF है IMD का, इसी मॉडल को यहां पर यूज कर रहे हैं, जहां पे 3 किलोमीटर का रिजोल्यूशन चेक करके हम फ्लड की इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं, ऐसा इनका कहना है। पर ये सारा सिस्टम टेरी और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने मिलके इंप्लीमेंट किया हुआ है, जो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस, चलेगा। सो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट न्यूज अगेन इज वेरी इंपॉर्टेंट, यस मृत्युंजय महापात्रा, यस दैट्स अ गुड। ओके संतोष, मेरे दिमाग में आया था कि भाई मैं क्वेश्चन पूछ लू आपको कि आईएमडी के हेड कौन है, दैट्स अ वेरी गुड पॉइंट, दैट्स अ वेरी गुड थिंग संतोष। ओके यही चीजें मुझे इस ग्रुप के बारे में अच्छी लगती है कि अपने पॉइंट्स मेंशन करते रहते हो। दैट इज मृत्युंजय महापात्रा इज द हेड ऑफ आईएमडी, एब्सोल्युटली राइट। ओके चलो आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाएंगे। इन अ बीड टू इरेडिकेट रोड एक्सीडेंट्स and create safe mobility, Delhi Transport Department signed MOU with Bloomberg Philanthropies. Bloomberg की बात करेंगे तो Bloomberg basically एक media group है, कि इनके TV channels है, इनके news channels है, इनके IT services है। 1981 में Bloomberg बनाया गया था in USA। उस ब्लूमबर्ग ने रिसेंटली दिल्ली के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है रिगार्डिंग द मोबिलिटी, रिगार्डिंग द एक्सीडेंट्स एंड रिगार्डिंग द ट्रैफिक रिलेटेड इश्यूज। देखते एग्जैक्टली एग्रीमेंट क्या है। अंडर दिस इनिशिएटिव दिल्ली गवर्नमेंट विल बी सपोर्टेड बाय वर्ल्ड्स लीडिंग एक्सपर्ट इन द रोड सेफ्टी। तो रोड सेफ्टी में ब्लूमबर्ग दुनिया में सबसे फेमस माना जाता है और वो उनको सपोर्ट करेंगे। आगे देखते हैं, गवर्नमेंट विल रिसीव टेक्निकल असिस्टेंस टू कंडक्ट वेरियस पीरियोडिक रोड यूजर बिहेवियर सर्वे, ट्रेनिंग ऑफ स्टाफ रिगार्डिंग द रोड सेफ्टी एंड रिलेवेंट एजेंसीज। तो यहां पे काफी चीजें हो रही है, ध्यान रखिएगा। ओके नाउ चलो अब ध्यान दीजिए, लुक या फोकस करो यहां पे ब्लूमबर्ग की, यहां पे बात करेंगे। ब्लूमबर्ग इज हेल्पिंग दिल्ली गवर्नमेंट रिगार्डिंग द टेक्निकल असिस्टेंस। ओके कि एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, किस तरीके से लोगों का बिहेवियर है, क्या चेंजेस करे ताकि दिल्ली में एक्सीडेंट्स कम हो और ट्रैफिक का प्रॉब्लम कम हो सके। ये जो ऐसा एग्रीमेंट है ब्लूमबर्ग ने 30 ग्लोबल सिटीज के साथ साइन किया हुआ है, तो शायद इस सारे एग्रीमेंट के बाद एक सर्वे आएगा और सर्वे में ब्लूमबर्ग बताएगी कि विच सिटी आउट ऑफ दिस 30 विच सिटी इज हैविंग वर्स्ट ट्रैफिक एंड विच सिटी हैविंग द बेस्ट ट्रैफिक। तो ये भी हमारे पास रिजल्ट आ सकता है आफ्टर दिस MOU, आफ्टर दिस सर्विस। तो याद रखना ट्रैफिक क्रैशेस कहां पे होते हैं, रैश ड्राइविंग कहां पे होती है, ये सब कुछ यहां पे डिसाइड किया जाएगा। सो 20-25 के एग्रीमेंट देखिए, 20-25 के बीच में एग्रीमेंट हुआ है। इस एग्रीमेंट का फायदा दिल्ली को बहुत है, दिल्ली में ट्रैफिक का इश्यू सबसे ज्यादा होता है एंड दैट्स व्हाई दिस इज अ रियली रियली वेरी इंपॉर्टेंट सिनारियो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। द इनिशिएटिव विल कवर वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ द रोड सेफ्टी इंक्लूडिंग एनफोर्सिंग लॉज ऑफ स्पीडिंग, ड्रिंक एंड ड्राइव, वेयरिंग द हेलमेट्स, सीट बेल्ट्स, डिजाइनिंग एंड बिल्डिंग अ सेफर रोड्स एंड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम। सो जैसे मैंने कहा था, दे आर कवरिंग डैम एवरीथिंग। 5 साल का एग्रीमेंट है, ब्लूमबर्ग याद रखिएगा और दिल्ली इनफ रहेगा। 30 सिटी और भी है जिन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है और ये ग्लोबल लेवल की सिटीज है। इंडिया से तो दिल्ली का एग्रीमेंट यहां पर हो चुका है,
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज की तरफ जाते हैं। नाउ नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी हैज सेट अप अ प्राइस मॉनिटरिंग एंड रिसोर्स यूनिट इन कर्नाटका। नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। ओके, वन सेक बस। ओके चलो, ना अब देखिए, नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी हैज सेट अप अ प्राइस मॉनिटरिंग एंड रिसोर्स यूनिट इन कर्नाटका। ओके, कुछ लोगों को हाइड करना जरूरी होता है। ओके, तो उन लोगों को हाइड कर दिया गया है जो फालतू में हमारे यहां पे ट्रबल्स क्रिएट करते हैं। के चलो ठीक है, नाउ गुड जॉब। ओके, वो मैंने हाइड कर दिया उसको, भाई साहब को, कि यहां पे उनका अलग प्यार मोहब्बत चल रही थी। भाई पढ़ाई के टाइम पे प्यार मोहब्बत नहीं चाहिए, ठीक है। चलो अब देखते हैं, नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी NPPA has set up a price monitoring and resource unit PMRU in Karnataka. Okay, ये बहुत important है. Okay, this matters a lot. यहाँ पे काफी questions exams में आने वाले हैं. Now, National Pharmaceutical Pricing Authority of India, ये क्या करता है? India में medicines के prices क्या रहेंगे? उसके लिए कितना cap या कितना floor लगा सकते हैं? Generic medicine का news हमने कल देखा था, Remdesivir, याद है आपको? Remdesivir के ऊपर हमने बात की थी कि भाई generic medicines, तो क्योंकि generic medicine इसलिए बनाई जा रही है ताकि थोड़े prices कम कर सके या थोड़े control में prices आ सके। तो ये सारा काम National Pharmaceutical Pricing Authority of India ये करती है। 1997 में इस अथॉरिटी को क्रिएट किया गया था, उसका एक सेंटर जिसको एक यूनिट हम लोग कहेंगे, दैट प्राइस मॉनिटरिंग रिसोर्स यूनिट, जिसको कर्नाटका के अंदर हमने क्रिएट करके रखा हुआ है। तो यहां पे ध्यान रखना, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा मैटर करेगा। ओके, यहां पे काफी क्वेश्चंस एग्जाम्स में आएंगे। ओके, नाउ अगेन मैं बोल रहा हूं, यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी। ओके, एक यूनिट है, केवल एक यूनिट है जो कर्नाटका के अंदर क्रिएट किया गया है, बिकॉज वहां पे मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ड्रग्स भी काफी ज्यादा हो रही है। काफी फार्मास्यूटिकल कंपनीज है जो कर्नाटका से काम करती है और कुछ है जो आंध्र और महाराष्ट्र से काम करती है, और देयर आर सम अदर आल्सो व्हिच आर वर्किंग फ्रॉम द गुजरात। सो गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र, तेलंगाना एंड कर्नाटका, ये चार पांच स्टेट ऐसे हैं जहां पे फार्मास्यूटिकल कंपनीज बहुत ज्यादा पैमाने में काम करती है। तो ऐसे कोई यूनिट्स इन जगहों पे होना बहुत जरूरी है। देखते हैं, द प्राइमरी फंक्शन ऑफ PMRU is to assist NPPA in monitoring prices of drugs, ensuring availability of the drugs and raising the consumer awareness. तो उस एरिया में नॉर्मली जो प्राइसिंग ऑफ ड्रग्स है या फिर उसका स्टॉक्स है या उसके बारे में जो अवेयरनेस है, इसके लिए ये उनको हेल्प करने वाला है, जो हमारे लिए बहुत ज्यादा मैटर करता है। यहां पर काफी क्वेश्चन एग्जाम्स में आने वाले हैं। ठीक है, देखिए, अंडर इट्स सेंट्रल सेक्टर स्कीम नेम्ड एज अ कंज्यूमर अवेयरनेस पब्लिसिटी प्राइस मॉनिटरिंग, द एनपीपी हैज ऑलरेडी सेट अप PMRU इन 12 स्टेट्स। ऑलरेडी ऐसा सेंटर 12 स्टेट्स में डेवलप करके रखा हुआ है। ओके, नाउ एनपीपीए की ये आशंका या एनपीपीए ये चाहता है कि नियर अबाउट इंडिया के सारे स्टेट्स और यूटीज के अंदर ऐसा सेंटर बनना चाहिए। ओके, फिलहाल 12 स्टेट्स में सेंटर बना के रखा हुआ है, उन 12 में से कुछ स्टेट्स के नाम मैंने ऑलरेडी आपके सामने लिए थे। सो बाकी भी स्टेट्स के अंदर ऐसे सेंटर बनाए जाएंगे, दैट इज स्टेट वाइज हमारा ध्यान रहे कि भाई प्राइसिंग किस तरीके से चल रही है। रेमडेसिविर की बात करेंगे तो बहुत सारे स्टेट्स में एक गलत तरीके से या ब्लैक मार्केट में रेमडेसिविर को बेचा जा रहा है, जो प्रॉब्लम ऐसे यूनिट्स बनने के बाद बिल्कुल भी इंडिया के अंदर नहीं होने वाले हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ वेरी सिंपल न्यूज विच वी आर गोइंग टू डिस्कस, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन हैज साइन अ डील विथ एनर्जी एंटरटेनमेंट कंपनी आयनॉक्स। आयनॉक्स सबको पता होगा, आयनॉक्स के थिएटर्स में आप सब लोग गए होंगे। सो आयनॉक्स एंड इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के टाइप हुए फॉर टोक्यो ओलंपिक्स। टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में होने वाला था, अभी नेक्स्ट ईयर होगा, के पर नाम उसका 2020 ही रहेगा, नाम 2021 नहीं होने वाला है, नाम 2020 ही रहने वाला है। तो अभी जो भी हमारे प्लेयर्स अभी जाएंगे ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करेंगे, अब उनके टी शर्ट के ऊपर आयनॉक्स विल बी द ऑफिशियल स्पॉन्सर, ये पॉइंट याद रखना। BCCI अभी भी IPL के लिए स्पॉन्सर ढूंढ रही है, यहां पे इनको स्पॉन्सर मिल चुका है, एंड द स्पॉन्सर इज आयनॉक्स, इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, टोक्यो ओलंपिक ये इस साल था पर नेक्स्ट ईयर रहेगा, फ्रॉम July 23 to August 8, 2021। तो यहां पे याद रखिएगा, यहां पे गलती नहीं होनी चाहिए। ठीक है, एज अ पार्ट ऑफ पार्टनरशिप द ग्रुप विल ऑल्सो सपोर्ट टीम्स प्रमोशन थ्रू इट्स एंटरटेनमेंट कंपनी आयनॉक्स लेजर लिमिटेड। तो ऑब्वियसली जो टीम के एडवर्टाइजमेंट्स हैं, वो एडवर्टाइजमेंट भी आयनॉक्स अपने थिएटर के थ्रू करेगा। थिएटर वैसे बंद है, पर ऑब्वियसली कुछ दिनों के अंदर थिएटर्स खुल भी जाएंगे और वहां से ये एडवर्टाइजमेंट्स की जाएगी रिगार्डिंग इंडियन ओलंपिक टीम। सो आयनॉक्स इज अ ऑफिशियल स्पॉन्सर, ये पॉइंट याद रखना।
चलो नेक्स्ट न्यूज की तरफ आते हैं. सीजन डिप्लोमैट विक्रम दोराय स्वामी इज नाउ द न्यू एनवॉय टू बांग्लादेश. नाउ बांग्लादेश के नए राजदूत, बांग्लादेश के नए एम्बेसडर ये अभी विक्रम दोरा स्वामी है, दोराय स्वामी है सॉरी, के इज वन ऑफ द वेरी फेमस डिप्लोमैट ऑफ इंडिया, वन ऑफ द वेरी फेमस IFS ऑफिसर ऑफ इंडिया के, बहुत फेमस है. फिलहाल इशू चल रहे बांग्लादेश के डिप्लोमेटिक और इंडियन डिप्लोमेसी के बीच में. बहुत बार ऐसा होता है कि शेख हसीना इंडियन डिप्लोमेट को मिलना चाहते है, पर बहुत बार उनको टाइम ही नहीं देते इंडियन डिप्लोमेट, तो ये काफी ट्रबल चल रहा था. अब ये ट्रबल को शांत करने की बारी आ चुकी है और विक्रम दोराय स्वामी को वहां भेजा गया है कि अभी आप चीजों को हैंडल कीजिए बिकॉज बांग्लादेश इज वेरी गुड फ्रेंड ऑफ अस. ओके, बट कुछ तो प्रॉब्लम हो रही है, तो ये प्रॉब्लम्स और नहीं बढ़नी चाहिए क्योंकि हमें पता है प्रॉब्लम्स अगर बढ़ी तो चाइना क्या कर सकता है. एंड दैट्स व्हाई वी आर हैविंग द न्यू हेड ओवर हियर. लेट्स सी अब हम क्या कर सकते हैं इस केस में. ठीक है, चलो हम आज का सेशन जल्दी फिनिश ऑफ कर देंगे बिकॉज इसके बाद महेश सर का सेशन है. केवल 5-6 मिनट में महेश सर का सेशन स्टार्ट होगा, उसके पहले आज का सेशन हम लोग फिनिश ऑफ कर देते हैं. ठीक है, लास्ट न्यूज हम देखते हैं. गो एयर हैज अपॉइंटेड कौशिक खोना एज अ न्यू चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर. गो एयर वाडिया ग्रुप का ये एयरलाइंस है. वाडिया ग्रुप ने इस एयरलाइंस को बनाया था 2005 में. सो गो एयर ने 2005 से काम करना शुरू किया. वाडिया ग्रुप ओके, जो काफी फेमस ग्रुप है इंडिया का. सो दे स्टार्टेड दिस. बॉम्बे डाइंग आपको पता होगा जो वाडियाज का है, इन्होंने भी यही शुरू किया गो एयर. और उसके नए सीईओ ये कौशिक खोना है. इतना एक पॉइंट याद रखेगा, आपके लिए मोर देन इनफ है. और कुछ नहीं देखा तो भी चलेगा. विनय दुबे जो अभी तक हेड थे ओके, अभी वो रिटायर होने वाले के. सो नाउ खोना विल रिप्लेस हिम एज अ न्यू सीईओ ऑफ द गो एयर. ठीक है गाइज, सो यही सारी न्यूज थी आज के लेक्चर के अंदर. आज के सेशन में हमें डिस्कस करनी थी ओके, आरबीआई ग्रेड बी का लाइव कोचिंग 3.0 हमारा स्टार्ट हो रहा है, उसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हो. क्वेश्चंस मुझे देखने थे, क्वेश्चंस मुझे लेने थे, पर विद इन 5 मिनट्स महेश सर का सेशन स्टार्ट होगा. ओके, क्वेश्चंस थोड़े ज्यादा थे तो हम क्वेश्चंस नेक्स्ट सेशन में देख लेंगे. महेश सर बहुत बेहतरीन तरीके से इंडिपेंडेंस डे का स्पेशल सेशन लेके आपके सामने आए हुए. आपकी बहुत दिनों से इच्छा थी, फाइनली महेश सर इज ओवर हियर. और हिस्ट्री के काफी बेहतरीन MCQs जो फ्रीडम स्ट्रगल के हैं, वो सारे MCQ सर आपके साथ डिस्कस करेंगे नेक्स्ट 2 आवर्स. तो बने रहिए, सर के लेक्चर को अटेंड कीजिए. हमारा करंट अफेयर्स का सेशन हम मंडे को लेके आएंगे जहां पे हम रिवीजन करेंगे और बाद में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज के ऊपर हम बात करने वाले हैं. ओके गाइज, तो चलो बाय बाय दोस्तों, टेक केयर. के ज्वाइन महेश सर सेशंस विल बी वेरी गुड. ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं मंडे को. हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू ऑल. बाय.